नमस्कार, क्या हाल चाल है? सब ठीक हैं? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अपनों और अपन इनको ख्याल रखो और जब टाइम मिले तो वीडियो देखो। देसी देख बिगर ब्रेक बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। बसपा सुप्रीमो मायावती ने आरएसएस प्रमुख और बीजेपी सरकार पर निशानों साधो है और निशानों साधते हुए क्या क्या बात निकल के सामने आई हैं, विस्तार से पूरी बात सुनो। बसपा प्रमुख मायावती ने शुक्रवार सवेरे आरएसएस और बीजेपी समेत योगी सरकार पर निशानों साधो है। उन्होंने ट्वीट कर बीजेपी और योगी सरकार पर सवाल खड़े करे हैं। उन्होंने अपने ट्वीट के जरिए कही है कि खुली जगह में नमाज तो योगी सरकार को सहन नहीं है पा रही है। भागवत को राष्ट्रपिता कहने से क्या बदलेगा। उन्होंने एक ट्वीट करते हुए लिखो है कि आरएसएस प्रमुख श्री मोहन भागवत द्वारा कल दिल्ली स्थित मस्जिद मदरसे में जाकर उलेमान से मुलाकात करने और फिर उनसे अपने आप को राष्ट्रपिता व राष्ट्र ऋषि कहलवाने के बाद क्या बीजेपी व इनकी सरकारन को मुस्लिम समाज व उनके मस्जिद मदरसन के प्रति नकारात्मक रुख बर्ताव में बदलाव आवेगो। यानी कि आरएसएस प्रमुख वहाँ मिले हैं और बहुत बढ़िया माहौल बना के दिखा रहे हैं। तो जो नवाजी रोड पे नमाज पढ़े हैं, क्या अब आराम से पढ़ सके हैं? क्या पढ़ सके हैं? ना पढ़ेंगे, क्योंकि पढ़ेंगे तो जब अगर पढ़ेंगे तो वोट गई तो सरकार गई। बात को मेरी को समझ रहे होगे। तो इनको सिलसिला दूसरो है, मुंह में राम बगल में छुरी। बात को समझ लो। अगर नमाज पढ़ेंगे तो हिंदू तो क्या कहेंगे भाई? हिंदू ने तो यूँ कहे ना कि देखो मुसलमान डर रहे हैं ना डर रहे, लेकिन मुसलमान अगर लाउड स्पीकर बजाएंगे और सड़क पे नमाज पढ़ेंगे तो फिर दुकान कैसे चलेगी? बात को समझ रहे होगे। बसपा सुप्रीमो वही चीज़ को उठा रही है, ठीक है। या के बाद मायावती ने यही के साथ एक और ट्वीट में लिखो कि यूपी सरकार खुली जगह में कछु मिनट की अकेले में नमाज पढ़ने की मजबूरी को नहीं सहन कर पा रही है तथा सरकारी मदरसन की उपेक्षा करते हुए निजी मदरसन पर भी हस्तक्षेप पर उतारू है। किंतु आरएसएस प्रमुख की या बारे में गहरी चुप्पी के क्या मायने निकल रहे हैं, या पे वो ज़रूर गौर करें। और तलब है कि गुरुवार को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी कि आरएसएस के सर संघ चालक मोहन भागवत को ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन के प्रमुख इमाम उमर अहमद इलियासी ने राष्ट्रपिता और राष्ट्र ऋषि बताया। गुरुवार को भागवत मध्य दिल्ली के कस्तूरबा गांधी मार्ग स्थित एक मस्जिद को दौरा करने पहुंचे हैं। इलियासी ने कही है कि भागवत उनके न्योते पर मदरसे को दौरा करने पहुंचे हैं। संघ के प्रमुख नेता व भाजपा के पूर्व संगठन महामंत्री रामलाल की पहल पर हुई यह मुलाकात में दोनों समुदाय के बीच मतभेद को कम करने के नया संभावित उपायन पर चर्चा करी है। मुलाकात की पहल मुस्लिम बुद्धिजीवी की ओर से करी गई ही या ये पहल वह समय हुई है जब भाजपा प्रवक्ता नुपुर शर्मा की विवादित टिप्पणी से स्थिति बिगड़ी ही। ये खबर है। खबर मोटी मोटी मैं बता दे रहा हूँ। आरएसएस प्रमुख मुस्लिम उलेमा जो हैं उनसे मिलने गए हैं, उनके बुलाने पे गए हैं या कैसे गए हैं ये तो वो जाने, लेकिन ये तो यूँ ही कह रहे हैं कि बुलाने पे गए। लेकिन गए कि बड़ी बात है, उनकी तारीफ़ में उन्होंने बड़े कसीदे पढ़े हैं, उन्हें राष्ट्र पिता और राष्ट्र ऋषि और जन क्या क्या कही है और बहुत तारीफ़ उनके पुल बांधे हैं। लेकिन ये कहानी क्या है हमारी तो समझ में आई ना, आपकी समझ में आई हो तो आप जानो। बसपा सुप्रीमो ने केड़े सवाल उठाए कि अगर इतना बढ़िया माहौल ऊपर बनना है तो अब तो कि नमाज पढ़न देंगे सड़क पे, यूपी सरकार को कोई दिक्कत ना है, इन पे नमाज पढ़ने पे तो झिल ना रही। ऐसे करके बसपा सुप्रीमो ने सवाल उठाए। तो आपको भी मालूम है कि अगर नमाज ऐसे खुल के पढ़ेंगे तो फिर वोट कैसे मिलेंगी, और वोट ना मिलेंगी तो उससे सरकार कैसे बनेगी। तो साकरो खेल काहे को है? वोटन को एक तरफ की वोट मिल रही है, एक तरफ को धमका के और दिखा के कहाँ डर रहे हैं ना। बस बात को समझ रहे होगे, आपको भी मालूम है। वीडियो कैसी लग रही है? वीडियो तो अच्छी लग रही होगी ना। बसपा सुप्रीमो अब लगातार आवाज़ उठा रही हैं, ऐसे ही आवाज़ उठाती नहीं तो धीरे धीरे माहौल बनेगा।
नई वीडियो में बहुत जल्दी हाजिर होंगे। लेकिन आपसे भी एक दरख्वास्त है कि या वीडियो को तना आगे को भेजो, व्यू नहीं आ रहे हैं, रीच वीच नहीं आ रही है, दिल की धड़कन बढ़ जाती है, बात को समझो। हैं आओ देसी देख बिगर ब्रेक बगैर आग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज। बहुत बहुत धन्यवाद।